हेलो किड्स, मेरे चैनल पे आने के लिए वेलकम। आज हम जानेंगे बर्ड्स नेम। बर्ड्स नेम मीन्स पक्षियों के नाम। चलो जानते हैं, इंग्लिश और हिंदी दोनों में जानते हैं बच्चों। मैकपी, मैकपी मीन्स नीलकंठ। पैरोट, पैरोट मीन्स तोता। आउल, आउल मीन्स उल्लू। पिजन, पिजन मीन्स कबूतर। विंग, विंग मीन्स पर। feather, feather means पंख। Then next, cuckoo, cuckoo means कोयल। crow, crow means कौवा। raven, raven means काला कौवा। vulture, vulture means गिद्ध। nest, nest means घोंसला। bat, bat means चमगादड़। chicken, chicken means चूचा। beak, beak means चोंच। sparrow, sparrow means चिड़िया। hen, hen means मुर्गी। eagle, eagle means चील। cock, cock means मुर्गा। peacock, peacock means मोर। peahen, peahen means मोरनी। क्या होगा बच्चों? मोरनी। ओके बच्चों, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। बाय बाय, गुड लक।